Hello everyone, welcome back to Placement Buddies. Let me welcome you all to another episode of Company Insights. Today we have among us a very special guest, Shayantika Didi, who is in DXC Technologies. Hello Didi, welcome to Placement Buddies. Hi Saleh. So Didi, hamare audience ko apne baare mein kuch batao. My name is Shayantika Poddar. I belong from Northeast Agartala, Tripura. I have completed my BTech from NIT Agartala in Bioengineering Department. Now I'm working in DXC Technology from last 1.5 years as a associate software professional engineer. Okay. So Didi, DXC Technologies हमारे college में आप लोग के time पे कब आई थी and like when did all the formalities got completed? Yeah. So DXC Technologies actually हम जिस साल हम लोग का placement हुआ था उस साल COVID year था. Yeah. So just before the college just closed, that time only the company came. Like March में हम लोग March 15th around शायद सब कुछ बंद हो गया था. So the our placement was done at almost February 25th of 26th of 2020. Right. So after that, when did you got like the mail or you know call for the onboarding and pre-onboarding things basically? Yeah. So those things were done in mid of May. Yeah. Okay. Yeah. And after that, actually, our joining was very fast. Like in the last of the May, we got our appointment letter and the confirmation. And from 4th June, we have joined the company. So till now, it is like you people are working from home only, right? Yeah. Pehle se abhi tak we are working from. तो कोविड अगर ना होता तो कहाँ लोकेशन होता आप लोगों का और टेल अस समथिंग अबाउट योर रोल बेसिकली व्हाट इज योर डेजिग्नेशन एंड व्हाट इज इट ऑल अबाउट. सो एक्चुअली मुझे फर्स्ट जब मेरा लोकेशन दिया गया मुझे गुड़गांव लोकेशन मिला था. तो आफ्टर एक्चुअली आई वाज इन माय इनिशियल्स माय डेजिग्नेशन इज एसोसिएट प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर इंजीनियर. सो लाइक I have been taken as a coder in the company. Right. But what happens, like when we joined the company initially for the juniors, what happened? They gave us different roles. Like sometimes it is not that they will give you the as a coder only they will take you. So for me also this happened. Like in my initial days, I was trained on a language, but I was placed in some management role. Okay, so that's why my location was Gurgaon. After that, like due to my like with my help of my manager is very good. So like I also insisted him like I want to move to some technical projects. So he has helped me to move to that, and like now I'm working in two different projects. So like hopefully those projects the work location should be Bangalore. So now I'm working from home, so no idea. Yeah, absolutely. We wish you all the best for that, Didi. Yeah. I hope like thanks a lot. Aapki projects अच्छे से execute हो. And so Didi, DXC Technologies के बारे में audience को कुछ बताओ. Like what is it all about? In which domain DXC Technologies is working and what are its goals basically? Yeah, so like DXC Technologies, like actually हम लोग हमारा company जो है like there are many people who actually don't know much about our company, but actually this is a original HP company. Okay, so like previously it was a HP company, and now the technical part of those that has been moved to like DXC Technologies. So every the technical things, like I have my seniors, my managers, and everyone from their legacy HP only. So this is about our company. And as I was talking about myself, like now I'm working under a technology that is SAP. Okay. So my projects are on that one. So Didi, since you are from bioengineering background, which is a core engineering branch, I guess. So you know, like coding mein aap logo ko initially bahut problems hota hoga. So how did you cope up this gap between academics and you know after going to the company basically? तो क्या हुआ एक्चुअली एज आई एम फ्रॉम बायो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर मी गेटिंग ए जॉब इन ए आईटी कंपनी वाज लाइक वेरी चैलेंजिंग थिंग. ओके, सो लाइक मुझे बहुत प्रॉब्लम हुआ नौकरी मिलने में, क्योंकि हमारे एकेडमिक्स में ना मतलब
कोडिंग का दूर दूर तक हमारा कोई मतलब एक भी सब्जेक्ट नहीं था. बिल्कुल. सो लाइक इट बहुत मतलब मुझे खुद से सब कुछ करना पड़ा, पढ़ाई सब कुछ करना पड़ा तो लाइक टू गेट द जॉब आफ्टर. बट एक चीज है देखो, तुम्हें कोई नॉलेज, तुम इयर्स आफ्टर इयर्स किसी चीज के लिए पढ़ाई कर रहे हो, दैट्स डिफरेंट. और तुम अभी जॉब के लिए तुम मतलब तुम्हें नॉलेज चाहिए. सो आई गेन द नॉलेज फॉर टेकिंग द जॉब, बट दैट वॉज नॉट लाइक वो सफिशियंट नहीं था मेरे लिए. सो व्हेन आई जॉइन द कंपनी लाइक ठीक है, हम लोग को पहले ट्रेनिंग दिया गया, एक चीज में ट्रेनिंग दिया, नहीं दो डिफरेंट डिफरेंट डोमेन्स पे हम लोग को ट्रेनिंग मिला था. आफ्टर दैट मैंने जैसे पहले ही बोला था कि लाइक मुझे दूसरा एक लाइक कम्प्लीटली मैनेजमेंट रोल में प्रोजेक्ट मिला था. सो लाइक तब काम मतलब ठीक ठाक था कि जस्ट इट वॉज लाइक तुम्हें तो ये सिखा देंगे एंड यू हैव टू वर्क ऑन दोज थिंग्स. बट आफ्टर दैट व्हेन माई प्रोजेक्ट चेंज एंड मूव टू द टेक्निकल प्रोजेक्ट्स, इट वॉज लाइक मतलब बहुत प्रॉब्लम हो रहा था मुझे. एक टाइम तो बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम हो रहा था. इट्स लाइक मतलब एक टाइम तुम्हें भी फील होता है ना कि हाँ किसी से पूछू, सीनियर से पूछू कि ना पूछू, व्हाट दे विल थिंक अबाउट मी एंड ऑल. फिर धीरे धीरे आई ऑल्सो थॉट लाइक या दिस इज माई टाइम वेन आई शुड लर्न. बिकॉज हर कोई ऐसा ही बोलता है कि लाइक वेन यू आर ज्वाइनिंग सम कंपनी द फर्स्ट टू ईयर्स ऑफ योर कैरियर दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम यू शुड लर्न मोर थिंग्स. सो अभी लाइक आई डोंट नो, मुझे अभी काम सीखना है एट हाउ लाइक माइट बी आई एम लेट बट या आई हैव टू लर्न. सो इसलिए मैंने धीरे धीरे लोगों से इंटरेक्शन बढ़ाया. अपने सीनियर को एक बार नहीं हुआ तो 10 बार मैंने पूछा कि नहीं मुझसे ये समझ में नहीं आ रहा है, प्लीज मुझे थोड़ा हेल्प और कर दो. सो उनसे भी मतलब मेरे एक सीनियर है लाइक ही ऑल्सो सेड मी लाइक डोंट वरी लाइक इट इज नॉट, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता है कि वॉट दे विल थिंक अबाउट योर सेल्फ. इट इज लाइक तुम काम करने आए हो एंड द लास्ट थिंग इज लाइक यू हैव टू कम्प्लीट योर वर्क, दैट्स इट. एग्जैक्टली. ओके सो तुम्हें अपना काम लेना है, ठीक है. सो इट इज लाइक तुमको किसी का जरूरत है, टॉक टू देम, टेक हेल्प, दे वॉन्ट माइंड बिकॉज दे ऑल्सो समटाइम लाइक दे वर ऑल्सो फ्रेशर्स, दे हैव ऑल्सो फेस द सेम. सो धीरे धीरे अभी मुझे वो हैबिट हो गया, मैं लोगों से पूछती हूँ और मुझे मैं भी मतलब सीख गई. इट्स लाइक 1.5 इयर्स आई एम वर्किंग एंड लाइक अभी मुझे भी हो गया वो चीज. Right. So Didi, do you think is there any difference between the expectations which you had before joining DXC and the reality which you faced after joining? Expectation, देखो सबसे पहली बात एक होता है ना, हम लोगों को जो placement मिला था there was something like सबको होता है कि like हाँ office जाएंगे, we will meet new people, like बहुत कुछ होगा, like हम लोग का ये होगा वो होगा, like एक सबका expectation होता है कि बहुत कुछ करेंगे. ठीक है, now we are working here, it's like इट मेकिंग्स अ ह्यूज डिफरेंस. वी आर वर्किंग एट होम. एक चीज अच्छा लगता है कि हाँ अपने मम्मी पापा के साथ है, फैमिली के साथ है, वी कैन एंजॉय दैट पार्ट ऑल्सो. बट समटाइम वी ऑल्सो फील लाइक नो दिस इज नॉट वेयर द लाइफ इज ऑल अबाउट. लाइक ऑब्वियसली वो एक्सपोजर भी हमें चाहिए था, दैट इज द फर्स्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. एंड सेकेंड थिंग इज लाइक क्या बताऊँ मैं, जब काम के रिलेटेड. ओके सो लाइक अभी हम लोगों का क्या है कि वी आर वर्किंग फ्रॉम होम ना, अभी मतलब देयर इज नो वर्क टाइमिंग्स. ठीक है, कभी क्या होता है ना, इफ यू हैव टू मीट सम डेडलाइन ना, समटाइम्स वी हैव टू सिट टिल 9-10 लाइक इवन देयर 1-2 डेज इन दिस 1.5 इयर्स आई हैव ऑल्सो सेट अप टू लाइक 1 AM इन द नाइट. सो इट्स लाइक इफ यू आर नॉट कंप्लीटिंग योर डेडलाइन यू हैव टू सिट लाइक हाउ मच इट इज, इट डजंट मैटर. So that is a thing like I was not expecting obviously, because if we were going to office this wouldn't have happened. Right. So that these are the things I was like difference. So वो ऐसा नहीं है कि shifts में आप लोगों को काम करना पड़ा. It was all at a go, at a stretch. No, actually shift में काम करना पड़ता है. Like okay. My shift is like general shift like 9 to 6:30, like 6:30. But like ha, I have my friends also who have to work from 12 to 9. But the thing is, when I work from 9 to 6:30 or 7, sometimes it happens that sometimes it's not about sometimes. Like most of time it happens, it goes up to 7:30, 8, 9. Like what timing na? It fix nahi rehta. That's the thing. That is a problem of working from home. Right. So depend karta hai ki aap like the task which you have been assigned, wo kab complete ho raha hai ya nahi. मैं ऐसा भी नहीं बोलूंगी कि हर दिन मुझे बैठना पड़ता है. तो अभी अगर मेरा काम खत्म हो गया सो आई कैन लाइक, अभी एक चीज है कि यू कैन उठ सकते हो तो
सो दैट वो फ्लेक्सिबिलिटी है हम लोगों का. And Didi, how are the seniors or the persons who are handling higher portion of responsibilities in your organization? Are they approachable and like how they are supportive towards you? So, dekho, abhi like the person I've met starting from my manager, like I must say like I'm very lucky. I got a manager like him. Like he was from the beginning. Like I don't know other managers do this or not, but like starting from very basic things like the basic etiquettes. What you need, okay? So like in organizations, like in colleges, we always used to say everyone, our seniors, as sir, ma'am, didi, dada, this way, right? So our manager told me that here, no one is like everyone's senior, junior, but you have to like there is no sir or ma'am. You should not talk to people like sir or ma'am. You have to call by their name. You have to learn that. And like every small thing he has taught us, and like every way he always he was not his aim was not that. कि हाँ मुझे इससे काम लेना है. हिज एम वॉज दैट नहीं इट इज लाइक हर बिगिनिंग ऑफ द कैरियर आई मस्ट हेल्प हर लाइक व्हाट विल बी बेटर फॉर हर एंड अकॉर्डिंगली लाइक उसके बाद आते हैं मैनेजर का हो गया. फिर बाकी जो सीनियर से मैं मिली हूँ लाइक टुडे हाँ मैं बहुत प्रॉब्लम्स भी फेस की सीखने में बट वो लोग नहीं होते ना अगर वो लोग हेल्पफुल नहीं होते आई वुड नॉट हैव ओवरकम दैट मुझे मेरे लिए और भी प्रॉब्लमेटिक हो जाता. सो इधर लोग बहुत हेल्प करते हैं मतलब मैं जिनसे मिली ऑब्वियसली आई वुड नॉट वोंट बी एबल टू नो अबाउट अदर्स बट या आई एम ब्लेस्ड विद दिस. सो दीदी व्हाट इज द सीन विद योर वर्क लाइफ बैलेंस इन योर कंपनी. वर्क लाइफ बैलेंस कैसा है? वर्क लाइफ बैलेंस देखो अभी मतलब एक चीज तो वही मतलब डिसअपॉइंटमेंट है कि लाइक टाइमिंग का कोई बात नहीं है तो एक हो जाता है ना कि पहले लगता मैं जस्ट बोल रही थी घर पे बैठ के काम कर रहे हैं एवरीथिंग लुक्स गुड एंड फाइन बट आफ्टर दिस 1.5 इयर्स आई फील लाइक द होल डे यू आर सिटिंग इन फ्रंट ऑफ अ लैपटॉप एंड इट्स लाइक समटाइम्स वेरी फ्रस्ट्रेटिंग वेरी ऑनेस्ट इट्स वेरी फ्रस्ट्रेटिंग इट्स लाइक आग दुखना स्टार्ट हो जाते हैं मतलब थोड़ा ऑफिस में जाते तो थोड़ा रिफ्रेशमेंट हो जाता चार लोगों से मिलते तो दैट थिंग इज लाइक अभी वो उतना अच्छा नहीं लगता कि एक रूम पे बैठे रहो काम करो मतलब सो वो वैसा है. सो उतना वर्क बैलेंस ठीक ठाक है लाइक वेर एवर लाइक इन एनी आईटी कंपनी यू गो द वर्क लाइफ बैलेंस विल बी सेम होगी. सो आई शुड नॉट लाइक it's not only from my company it's like for sale. So Didi, what do you think are the overall perks and cons of joining DXC? अच्छा चीज मैंने एक देखा इधर कि लाइक इफ यू आर ए फ्रेशर इफ यू हैव टू लर्न समथिंग लाइक दिस इज ए वन ऑफ द गुड ऑर्गेनाइजेशन वेयर यू विल लाइक दिस इज अ प्लेस वेयर यू कैन लर्न योर थिंग्स. ठीक है अभी जैसे मतलब मैंने मुझे उतना बाकियों के बारे में पता नहीं लेकिन मैं देख रही हूँ कि इधर लोगों को सीखने का बहुत ज्यादा मौका मिल सकता है. ठीक है तो मतलब एक बार प्लेसमेंट हो गया तुम कंपनी में आ गए like that I was saying कि तुम अगर तुम इस काम में तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा है ना at least you can approach your manager. वो तो depend करता है उनके ऊपर कैसा है but बहुत कुछ कर सकते हो it's like बहुत कुछ सीख सकते हो. Like एक चीज that I am a bit disappointed is like my salary. Okay so like the amount we are getting paid I don't feel personally I don't feel that that is completely worth it. Okay. It could have been better, right? Yeah, exactly. Okay. So, Didi, if any fresher wants to get placed in DXC and, you know, apart from his or her academics and, you know, some fundamental computer programming languages and IT related stuffs, what are the technologies he or she needs to adopt? Like, if there are, obviously in our company, there are multiple domains, okay? So, but as I have joined as an engineer, so I will be talking about that only because it's like, if you want or someone wants to go to some other field, there are options. Like people join here with in different fields. So if it depends upon what is your like, तुम क्या चाहते हो? ठीक है किस जगह पे जाना चाहते हो? ठीक है so like तुम्हें जो recent like जो upcoming जो technologies आ रहे हैं उनके बारे में knowledge होना चाहिए तो it will be better for you. जितना तुम्हारे पास knowledge होना इतना तुम fast तुम वो मतलब process कर सकते हो. वो चीज है कि जितना पहले से हमारे पास नॉलेज है ना तो जैसे मुझे जैसे थोड़ा प्रॉब्लम हुआ ना तो वो चीज लाइक
मैं अपने जूनियर्स को वो बोलना चाहती हूँ कि अगर तुम अब नए नए टेक्नोलॉजीज के साथ थोड़ा फेमिलियर हो या फिर कुछ लैंग्वेज के साथ जो एक्स्ट्रा हो जो तुम्हारे लिए बाद में ईजी हो सकता है. So Didi, one more question, like is there anything, any hiring that DXC does outside campus placements, koi hiring hoti hai and how can the students enter off-campusing, like hamara off-campusing bahut hota hai, like mere saath bhi jo mere friends hai abhi, wo log bhi like half of us got placed like through on-campus and half of them got placed through off-campus. तो वो ऑफ कैंपस हमारे पोर्टल्स में वो लोग लाइक रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली वो लोग डालते रहते हैं. सो अकॉर्डिंगली पीपल कैन अप्लाई. ओके. सो दीदी, कैन यू जस्ट रिकॉल योर इंटरव्यू एक्सपीरियंस एंड गिव आवर जूनियर सम टिप्स हाउ दे कैन क्रैक डीएक्सी इंटरव्यू बेसिकली. या सो लुक लाइक चले मतलब इंटरव्यू के बारे में बोला जाए तो लाइक मेरे इंटरव्यू टाइम में लाइक मुझे फर्स्ट पूछा गया लाइक विच लैंग्वेज यू आर कंफर्टेबल अबाउट. उसके बाद लाइक अकॉर्डिंगली वो प्रोसीडियर. इट इज नॉट लाइक कि हाँ तुम्हें ये मतलब वो लोग कुछ भी पूछ लेंगे. ठीक है, फर्स्ट दे विल गिव योर चॉइस, आफ्टर दैट दे विल प्रोसीड. हाँ, तुम जो भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज एक होता है कि मैंने अपने इंटरव्यूज के एक्सपीरियंस मैंने ये सीखा है कि वॉट ए फर्स्ट थिंग इज वॉट एवर यू राइट इन योर सीवी इज मस्ट बी द वन विच यू नो. इट इज नॉट लाइक ऐसा होना नहीं चाहिए कि तुमने हाँ मुझे सीवी बनाना है सुंदर बहुत अच्छा कुछ बनाना है तो मैं लिख दी कुछ भी. वो लाइक कम्प्लीटली अगर एक लाइन भी तुम लिख रहे हो ना वो रिलेवेंट होना चाहिए. सेकेंड चीज, हाँ जो अगर तुम अगर बोल रहे हो कि हाँ मुझे इस लैंग्वेज के बारे में होना पता है सो लाइक यू हैव टू लाइक तुम्हें अच्छा नॉलेज होना चाहिए उसके बारे में. बिकॉज दे एक्सपेक्ट कि हाँ मतलब कंपनीज ऐसा एक्सपेक्ट करते हैं कि हाँ इसको अगर ये पता है ना ये चीज उसको अच्छे से पता होना चाहिए. ये अगर बोल रहा है कि हाँ आई नो दिस देन ऑब्वियसली दे शुड नो लाइक इन अ बेटर वे. एंड से थर्ड थिंग दे आस्क अबाउट योर प्रोजेक्ट्स एंड ऑल व्हाट यू हैव डन इन योर कैरियर एंड इवन इन योर लाइक कॉलेज लाइफ हैव यू प्लेड सम लाइक आई एम टॉकिंग अबाउट नाउ एचआर पार्ट्स. So they ask you if have you played some good roles there. Like in my college, I was a part of the like training and placement set. So like they were curious to know about the things like how I've managed those things and everything. And like other means, they want to know like about personal skills, what you know apart from studies, other skills. Okay. So this that so like confidence hona chahiye tumhe matlab knowledge jo bhi hai tum agar bol rahe ho na ki mujhe ye aata hai to you should be like tumhe completely aana chahiye and obviously uske baad you can crack. So Didi, any final tips before wrapping it up? Yeah, so for our juniors I must say like this is a one of the wonderful work you are doing. Like you are helping a lot to our juniors. Thank you, like, thanks a lot. Abhi hamare time हमारे टाइम मतलब ऐसे ना ढूंढ के निकालना कि क्या होता है ये वो अभी मतलब प्लीज बहुत जगह मैंने देखा है कि हाँ इंटरव्यू प्रोसेस हो गया लेकिन कंपनी में ज्वाइन करने के बाद एक्सपीरियंस भी कैसा होता है उतना वो चीज होता नहीं. मैंने भी सर्च करके देखा उतना. तुम जैसे लोगों से एक्सपीरियंस भी ले रहे हो ना दैट इज लाइक इट इज लाइक बहुत हेल्पफुल हो रहा है. सो इट इज लाइक आई एम वेरी मच थैंकफुल टू यू दैट तुम ये कर रहे. ठीक है, सो अभी बाकी जूनियर्स के लिए है कि लाइक इफ यू आर एमिंग दिस लाइक थोड़ा पहले से मतलब टारगेट ठीक रखो कि हाँ मुझे इस रोल के लिए जाना है. आई हैव टू नो एटलीस्ट मुझे मतलब बहुत कुछ नहीं चाहिए होता है स्पेसिफिक कुछ चीजें जो है वो चीजें अच्छे से तुम्हें पता होना चाहिए. ठीक है, एंड लाइक प्रिपरेशन अकॉर्डिंगली स्टार्ट करना चाहिए पहले से. सो दैट्स ऑल I have for my job. Yeah. So thanks a lot again, Didi. Thanks a lot for joining Placement Buddies and giving us time. Yeah. We wish you all the best for your future endeavors. And I hope आपके इस interview experience से, इस company insights की इस episode से लोगों को बहुत help हुआ होगा. And we wish you all the best. Thank you again. Yeah. Thanks a lot. And obviously thanks to you कि तुमने मतलब ये मुझे मौका दिया यहाँ पे बोलने के लिए. और you are doing a wonderful job for our juniors. Thanks again. Thanks again. Yeah. Yeah, sure. Bye. Okay.